بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ما من الأنبياء نبي إلا أوتي ما مثله آمن عليه البشر وأوتيت وحيا أوحاه الله تبارك وتعالى إلي وأنا أرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة رواه البخاري واجب التقریم حضرات اقابر علماء کرام بزرگوں بھائیوں دوستو عزیزوں ایک لمبا وقت ہو چکا ہے دس بج چکے ہیں اور آپ بہت دیر سے دینی باتوں کو سن رہے تھے میں مختصر دو چار گزارشات عرض کر دوں میں نے جو حدیث شریف پڑھی ہے اس کا مطلب ہے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جتنے انبیاء کرام علیہ الصلات و تسلیم گزرے ہیں ان تمام نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے معجزات عطا فرمائے معجزات دلیل نبوت ہوتے ہیں معجزہ اس کو کہتے ہیں کہ جس میں دنیا کے سارے بندے عاجز ہو جائیں اس کو معجزہ کہا جاتا ہے اور اس کا مثل اس کی نظیر اس طرح کا عمل دنیا میں کوئی پیش نہ کر سکے اس کو معجزہ کہا جاتا ہے حضرات انبیاء کرام علیہ الصلات والتسلیم کو ان کی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں پر معجزات کا ظہور فرماتے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ معجزات نبی کے ہاتھ میں بھی نہیں ہوتے کوئی نبی اپنے وقت پر یہ چاہیں کہ معجزہ بتا دوں یہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ عطا نہ فرمائے البتہ حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو یہ کہا گیا کہ اپنے معجزات کو ظاہر کریں اس لیے کہ معجزات دلیل نبوت ہیں اور جب تک دلیل کو ظاہر نہیں کریں گے نبوت ثابت کیسے ہوگی حضرات اولیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم حضرات اولیاء کرام رحمہم اللہ تعالی کے ہاتھوں جس کا ظہور ہوتا ہے اس کو کرامت کہا جاتا ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ کرامات یہ تابع نبوت کی بنیاد پر ہوتا ہے اگر نبوت کی اتباع نہ کی جائیں تو اولیاء کرام کے ہاتھوں پر کبھی بھی کرامت کا ظہور نہیں ہو سکتا لیکن اولیاء کو مکلف بنایا گیا ہے کہ اپنی کرامتوں کو ظاہر نہ کرو چھپاؤ الا کہ کبھی ضرورت پڑ جائے تو اور مسئلہ ہے ورنہ حضرات اولیاء کرام کو مکلف بنایا گیا ہے کہ اپنی کرامتوں کو ظاہر نہ کرو حضرات انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو معجزات دیے گئے اور مختلف قسم کے معجزات دیے گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ تمام معجزات مجھے بھی دیے گئے لیکن مجھے ایک زبردست معجزہ دیا گیا ہے اور وہ معجزہ قرآن کریم ہے وہ وحی ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ پر نازل فرمائی قرآن کریم آپ کا وہ معجزہ ہے کہ تمام نبیوں کے معجزات حتیٰ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات جتنے بھی تھے وہ انبیاء کے ساتھ قبر میں چلے گئے اب ان معجزات کا کوئی وجود نہیں ہے کوئی اگر عصائے موسیٰ تلاش کرنا چاہے تو اب نہیں ملے گا کوئی ید بیضہ تلاش کرنا چاہے تو اب نہیں ملے گا نابینا کو بینا کر دینا یا کوری کو اچھا کر دینا یا مردہ کو زندہ کر دینا
ये मौजिज़ात अगर कोई तलाश करना चाहे तो अब नहीं मिलेगा, वो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ चला गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों कंकरियों का सलाम करना, दरख्तों का चलना, ये सारे मौजिज़ात हजरत के साथ चले गए। लेकिन आप फरमाते हैं कि मेरा एक मौजिज़ा जिसको कुरान करीम कहा जाता है, वही कहा जाता है, नबी दुनिया से तशरीफ़ ले गए, आपका यह मौजिज़ा बाकी है, इला यौमिल क़ियामा बाकी रहेगा। और जब ये मौजिज़ा क़यामत तक चलने वाला है तो हजरत फरमाते हैं कि हर दौर में इस मौजिज़े को देख करके ईमान लाने वाले भी हर दौर में आते रहेंगे। और जब ये मौजिज़ा क़यामत तक चलने वाला है तो फिर ईमान लाने वाले भी बहुत सारे आते रहेंगे। क़यामत के दिन उम्मीद है कि सबसे बड़ी मेरी उम्मत होगी। वान अर्जुअ अन अकून अक्सरहुम ताबिअन यौमल क़ियामा। फिर दिगर अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को जो मौजिज़ात दिए गए उस पर इल्ज़ाम हो सकता था कि वो सहर है, वो जादू है, उसका ताल्लुक बीनाई से था, उसका ताल्लुक देखने से था। लेकिन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान करीम का जो मौजिज़ा है इसका ताल्लुक बीनाई से नहीं है, इसका ताल्लुक फहम से, इसका ताल्लुक अकल से है। और आंखों से देखे हुए मसले को कोई झुतला सकता है लेकिन फहम और अकल से समझे हुए मसले को कोई झुतला भी नहीं कर सकता और सहर और जादू भी नहीं कह सकता। आंखों से देखकर जिस मौजिज़े को देखा है हो सकता है कि आज ईमान ले आए कल इनकार कर दे, लेकिन अकल और फहम से जिस कुरान करीम को समझा है कायनात की सारी ताकत उसको रोक दे लेकिन उसके ईमान को कोई निकाल नहीं सकता है। ये फ़र्क है उन तमाम मौजिज़ात में और कुरान करीम में। फिर रब करीम ने अंबिया किराम अलैहिमुस्सलात व तस्लीम को हर दौर में कोई ना कोई सीफत अता फरमाई जिसका गलबा रहा। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलात व सलाम को जो सीफत अता फरमाई वो इस्मत और हिफाजत की सीफत थी। अल्लाह ने आपकी हिफाजत फरमाई आतिश नमरूद में भी, या ना रुकूनी बरदम व सलाम अला इब्राहिम। इब्राहिम छुरी चलाने लगे तो छुरी को कुंदन और छुरी को जो है न काटने वाली बना दी, और इस्माईल अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाई इस्मत का मसला, हिफाजत का मसला। आपने अपनी हाजरा और अपने बेटे इस्माईल को एक चटियल मैदान में छोड़ दिया, पानी खत्म, खजूर खत्म, रब्बे करीम ने इस्माईल के पांव के नीचे से जमजम को निकाल करके हिफाजत फरमा ली। आपके बेटे की भी हिफाजत हो गई, आपकी बीवी की भी हिफाजत हो गई। तो खास तौर पर आपको हिफाजत का एक बहुत बड़ा तमगा अल्लाह ताला ने अता फरमाया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तगीर और तकलीब का अता फरमाया। तगीर और तकलीब का मतलब होता है कि वो लाठी है, वो आसा है, लेकिन जब अल्लाह का नाम लेकर ज़मीन पर डालते हैं तो वो अजदहा बन जाता है, वो सांप बन जाता है। और अगर अपने हाथ को जो नॉर्मल हाथ होता है बगल में डाल करके निकाला तो आफ्ताब की तरह चमकने लगा। ये तगीर और तकलीब का मौजिज़ा आपको अता फरमाया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जो मौजिज़ात अता फरमाए उन मौजिज़ात का ताल्लुक वो हयात से हैं, उन मौजिज़ात का ताल्लुक तिब और डॉक्टरी से है कि आपने नाबीना को बीना कर दिया और हयात मुर्दों को अता फरमा दी अल्लाह के हुक्म से, और कोरी को अच्छा कर दिया। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो आपको जो ख़ास सीफत अता फरमाई, जो गलबा अता फरमाया, वो इल्म का, वो इल्म की सीफत आपको अता फरमाई। और ये बहुत ज़बरदस्त सीफत आपको अता फरमाई। इसका ये मतलब नहीं है कि माकबल अम्बिया को जो दिया है वो आपको नहीं दिया। अगर अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हिफाजत की सीफत अता फरमाई तो हमारे आका को भी ये सीफत अता फरमाई, और ऐसे कमाल के साथ अता फरमाई कि हिजरत के मौके पर गारे सौर में छुपे हुए हैं और अहले मक्का तलाश कर रहे हैं और सारे तरफ दौड़ रहे हैं, हत्ता के गार के करीब पहुंच गए, लेकिन अल्लाह आपकी हिफाजत कर रहा है तो मकरी के जाले से हिफाजत कर रहा है।
یہ آپ کو حفاظت کی اعلیٰ صفت سے نوازا. اگر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تغییر اور تکلیف کی صفت عطا فرمائی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارے نبی کو یہ صفت نہیں ملی. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ صفت اتنے کمال کے ساتھ ملی کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی لاتھی تو اژدہا بن گئی. لیکن یہاں تو حال یہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ جس ستون سے سہارا لے کر خطبہ دیتے تھے جب منبر نبوی بنا اور تشریف لے گئے تو اس مردہ کو انسانی شکل گویا کہ مل گئی اور وہ اس طرح پر رونے لگا جیسا کہ انسان اپنے کمال پر پہنچ کر کے رویا کرتا ہے. وہ فراق نبوی میں رونے لگا, وہ جدائی نبوی میں رونے لگا. بلکہ بعض ہمارے اکابر نے تو لکھا ہے کہ انسان کے کمال سے اعلیٰ مقام اس کو نصیب ہو گیا, حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے سے لگایا اور سینے سے لگا کر کے پھر اس کو زمین میں دفن کر دیا. اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حیات کی صفت عطا فرمائی اور طب کی صفت عطا فرمائی تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم یہ رہا کہ حیات کا مسئلہ ایسا چلا ہے کہ آپ کو قضاء حاجت کی ضرورت پڑی ہے. مشکات کی روایت ہے آپ درختوں کو بلا رہے ہیں اور ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے درخت کی ٹہنی پکڑی اور دونوں درختوں کو لے کر چلنے لگا, وہ اس طرح چلنے لگے جیسے پالتو بکری چلا کرتی, اور دونوں درختوں کو لے آیا اور اس کی آر میں بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قضاء حاجت فرمائی اور پھر ان درختوں کو حکم دیا کہ جاؤ تم اپنی جگہ واپس چلی جاؤ. بخاری شریف میں روایت ہے کہ ایک عورت کو مرغی کی بیماری تھی. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں گرتی ہوں, بے ہوش ہو جاتی ہوں اور میرے کپڑوں کا ٹھکانہ نہیں رہتا, آپ دعا فرما دیجئے کہ میں اچھی ہو جاؤں اور مرغی کی بیماری دور ہو جائے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کر لے, اللہ جنت الفردوس عطا کرے گا. اس عورت کا ایمان بنا ہوا تھا, اس نے کہا کہ یقیناً میں صبر کرتی ہوں لیکن کم سے کم آپ اتنی دعا تو فرما دیں کہ جب میں راستے میں گر جاؤں مرغی اور بے ہوشی کی وجہ سے تو میرا کپڑا ہتنے نہ پائیں. روایت میں ہے کہ زندگی میں وہ جب راستے پر گر جاتی تھی تو اس کا کپڑا ذرہ برابر بدن سے حرکت نہیں کرتا تھا. یہ معجزہ نبوی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام اگر ما قبل انبیاء کو اللہ نے عطا فرمایا تو وہ تمام معجزات جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کمال کے ساتھ عطا فرمائے. لیکن آپ کو صفت علم جو عطا فرمایا وہ اس کی بنیاد یہ ہے کہ آپ کے اس دین کو, آپ کی شریعت کو, آپ کی اس نبوت کو قیامت تک چلنا ہے. اور جب قیامت تک چلنا ہے تو اب ضرورت تھی ایک ایسی صفت کی جو آپ کو دی جائیں کہ وہ صفت بھی قیامت تک چلتی رہے اور استنباط مسائل اور استخراج مسائل اور جو ہے مسائل کا استخراج ہوتا رہے, اور اس کے لیے ضرورت تھی علم کی. تو آپ کو صفت علم عطا فرمائے. اور کیسی صفت علم ہے, آپ ماضی کو کھولنے کے لیے بیٹھے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آدم کے احوال کو بیان کرتے جا رہے ہیں, ہود کے حالات کو بیان کرتے جا رہے ہیں, صالح کے حالات کو بیان کرتے جا رہے ہیں, نوح کے حالات کو بیان کرتے جا رہے ہیں, موسیٰ کے حالات کو بیان کرتے جا رہے ہیں, عیسیٰ کے حالات کو بیان کرتے جا رہے ہیں. شاید تاریخ کے اوراق ختم ہو جائیں گے لیکن نبی علیہ السلام کے بیانات ماضیہ ختم نہیں ہو سکتے. یہ تو ماضی سے متعلق آپ نے کھولا, اور جب مستقبل سے متعلق کھولنے لگے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ علم عطا فرمایا کہ آپ نے ارشاد فرمایا میری امت کے اخیر میں دجال نکلے گا. پھر اس کی صفت بھی بیان فرمائی کہ وہ کس شکل کا ہوگا, پھر یہ بھی بیان فرمایا کہ اس پر کافر لکھا ہوا ہوگا. آپ نے یاجوج اور ماجوج کے حالات بیان فرمائے. آپ نے مدعیان نبوت جو جھوٹے پیدا ہوں گے, سلاسون دجالون کذابون کہہ کر کے فرمایا کہ قیامت تک 30 جھوٹے نبوت کے دعوے دار پیدا ہوں گے. آپ نے معتزلہ کے متعلق کھولا, خوارج کے متعلق کھولا, رابضیت کے متعلق کھولا, اور تمام سے متعلق مستقبل کو بیان کرتے چلے گئے. تو ماضی کو اتنا کھولا کہ تاریخ مان پر جائے گی بیان کرنے سے, اور مستقبل کو آپ نے اتنا کھولا ہے کہ قیامت تک کے سارے حالات کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا. اسی کو آپ نے اپنے ارشاد میں یوں فرمایا انما بعثت معلما, میں معلم بنا کر کے بھیجا گیا ہوں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ صرف علم کام نہیں دیتا,
बल्कि इल्म के साथ अखलाक की ज़रूरत होती है, तरबियत की ज़रूरत होती है। नरा इल्म जो है बकौल हजरत मदनी नवरल्लाहु मरकदहु, वो गुरूर पैदा करता है, तकब्बुर पैदा करता है, और नरा इल्म इसको जहन्नम में ले जाता है। शैतान के पास बड़ा ज़बरदस्त इल्म था, लेकिन चूंकि तवाजु नहीं थी, आजिजी नहीं थी, नम्रताई नहीं थी, तरबियत का मसला नहीं था, जिसके नतीजे में उसके इल्म ने उसको मुतकब्बिर बना दिया, गुरूर में डाल दिया, और उसने अकली दलील अल्लाह के सामने पेश कर दी, खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, मुझे आग से पैदा किया, इसको मिट्टी से पैदा किया, तो आग वाला जो ऊपर रहता है वो मिट्टी वाले को जो नीचे रहता है ये झुक नहीं सकता है। ये इसकी बुनियाद ये थी कि उसकी तरबियत नहीं हो पाई थी। तो जाहिर सी बात है कि इल्म के साथ तरबियत की ज़रूरत है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी रिवायत में इरशाद फरमाया, बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिम अल-अखलाक, मैं इसलिए भी भेजा गया हूँ कि मैं कामिल तौर पर अखलाक हसना लोगों को सिखाऊँ, अच्छी ज़िंदगी सिखाऊँ, अच्छे कैरेक्टर सिखाऊँ, अच्छी लाइफ सिखाऊँ। यही वजह है कि आप किसी भी यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म को देख लीजिए, स्टूडेंट को देख लीजिए, उसमें माँ बाप के वो रिस्पेक्ट नहीं होंगे जो एक मदरसे और मकतब में पढ़ने वाले अदना दर्जे के बच्चे में हुआ करते हैं। आप यूनिवर्सिटी के किसी बच्चे को उठा करके देख लीजिए, उसके दिल में दुनिया की वो तमा और वो लालच होगी। मदरसे में पढ़ने वाला तालिब इल्म ये जब मदरसे से निकलता है तो उसकी मुख्तसर तनख्वाहों पर वो ज़िंदगी गुजार रहा है, और वो शिकवा शिकायत से पाक है, और उसकी ज़बान शुक्र आमेज़ है, और वो ये कह रहा है कि अल्लाह ने जो दिया उस पर मैं राज़ी हूँ। एक यूनिवर्सिटी से निकलने वाले बच्चे को आप देख लीजिए कि उसमें बड़ों का रिस्पेक्ट, बड़ों का अदब नहीं हुआ करता है, लेकिन एक मदरसा और मकतब से निकलने वाले बच्चे को आप देखें कि उसके दिल में बड़ों का अदब हुआ करता है, छोटों के साथ शफ़क़त और मोहब्बत हुआ करती है। ये सारी की सारी बातों का ताल्लुक इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा व बुइस्तु लिउतम्मिमा मकारिम अल-अख़लाक, इन दोनों से मिले जुले संगम की बुनियाद पर है, और ये दोनों की दोनों बातें मुंतकिल होकर सहाबा किराम के बाद ताबेईन, और ताबेईन के बाद तबे ताबेईन, और तबे ताबेईन के बाद से इला यौमिन हाज़ा, आज तक ये सिलसिला चला आया। इन मदारिस के अंदर यही तालीम दी जाती है कि जहाँ एक तरफ कुरान और हदीस को सिखाया जा रहा है, वहाँ दूसरी तरफ उनकी तरबियत भी की जा रही है, उनको अखलाक सिखाए जाते हैं, उनको बेहतरीन जिंदगी बताई जाती है, इनको माँ बाप का अदब सिखाया जाता है, इनको शरीयत का रिस्पेक्ट सिखाया जाता है, शरीयत का अदब सिखाया जाता है। आपने अभी देखा अखीर में जो मुकालमा पेश किया गया, उस मुकालमे के अंदर इसी बात को समझाने की कोशिश की गई है कि मदरसे के अंदर हुस्न अखलाक से मुजयन किए जाते हैं, हुस्न अखलाक से आरास्ता किए जाते हैं, और उनको बेहतरीन किस्म का हुस्न अखलाक का जेवर दे करके उनको रवाना किया जाता है। जाहिर सी बात है कि यह मदरसे की बहुत आला दर्जे की तालीम है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को यही बातें सिखाई है। ये वक्त नहीं है, वक्त काफ़ी हो चुका है, वरना सीरत नबवी के ढांचे में मैं आपको समझाता कि आपने छोटों के साथ क्या मसला बताया, बड़ों के साथ क्या मसला बताया, बीमार के साथ क्या मसला बताया, मरीज के घर पर जाओ तो क्या मसला बताया, किसी के मकान में जाओ तो क्या अदब सिखाया, और किसी जो है अजनबी के साथ मिलो तो क्या मसला है, दोस्त के साथ मिलो तो क्या मसला है, दुश्मन के साथ तुम्हारे ताल्लुक कैसे होने चाहिए, दोस्तों के साथ तुम्हारे ताल्लुकात कैसे होने चाहिए, अपनी बीवी के साथ तुम्हारे मसाइल कैसे हो, अपने बच्चों के साथ तुम्हारे मसाइल कैसे हो, तुम्हारे अकायद और तुम्हारी माशरत और तुम्हारी मईशत और तुम्हारे अखलाक और तुम्हारी तिजारत और तुम्हारी ज़िंदगी ये किस तरह की होनी चाहिए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खोल खोल करके इसको बयान फरमाया है, जो रिवायत की किताबों में मौजूद है। अभी मेरा जाना हुआ था एक जलसे के अंदर, वहाँ हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े बापू और साधु है जो उसमें तशरीफ लाए थे, जो करीबन 2018 के प्रेसिडेंट हैं। इनके वहाँ अखारा जो हुआ करता है, एक मंदिर किस्म का, एक ख़ास किस्म का नाम हुआ करता है, तो वो 2000 अखारों के प्रेसिडेंट हैं, वो भी उस जल में तशरीफ लाए थे, और उसके साथ साथ वो करीबन 3 से 4 तो यूनिवर्सिटियाँ चला रहे हैं।
उसके साथ साथ रोजाना हजार से जायद अफराद को वो खाना खिलाते हैं, आश्रम खोल रखा है, उसके साथ साथ एक बहुत बड़ी हॉस्पिटल बना रखी है और उसके अंदर बहुत से लोगों को मुफ्त में इलाज करते हैं बिला तफरी के मज़हब के, उसमें हिंदू हो या मुस्लिम हो सभी का इलाज किया जाता है। वो भी उस जलसे में तशरीफ लाए थे, उन्होंने 15 मिनट कुछ गुफ्तगू की, कुछ बात की और उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में हम ये चाहते हैं कि लोग मिल कर के रहें, मोहब्बत से रहें, आपस में एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत से रहें और जो है राष्ट्र धर्म अपनाएं। राष्ट्र धर्म का मतलब ये होता है राज धर्म जिसको कहा जाता है, यानी राज धर्म का मतलब ये होता है कि इंसाफ के साथ सबको इंसाफ मिलना चाहिए और सारी कौम मिल मिल करके रहे। उनकी बात के बाद मुझे कुछ बातें करना था। मैंने सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया और मैंने कहा कि आप जितने काम कर रहे हैं वो 1400 साल पहले मेरे नबी बता गए। हमारे आका ने फरमाया इताम उत्ताम मिनल ईमान, खाना खिलाना ईमान का शोबा है। हमारे आका ने फरमाया कि कयामत के दिन अल्लाह ताला मुझसे पूछेगा कि फला मैं बीमार था तू मेरी इयादत के लिए नहीं आया, तो बंदा कहेगा अल्लाह तू बीमार कहाँ से हो सकता है, तो मैं कहूँगा अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मेरा फला बंदा बीमार था, अगर तू उसकी इयादत करता तो तू मुझे वहाँ पाता। मालूम होता है कि बीमार के पास अल्लाह की ज़ात हुआ करती है, हक तआला का इल्म हुआ करता है। और भी इस तरह की मैंने कुछ रिवायात पेश की कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले हमें इन बातों की तालीम दी है कि लोगों को खाना खिलाओ, गरीबों को कपड़ा दो, बेवाओं की मदद करो, यतीमों का तआवुन करो, गिरे हुए को उठाओ, नंगों को कपड़ा पहनाओ, भूखों को खाना खिलाओ, प्यासों को पानी पिलाओ। तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है और हमारे आका की ये तालीम सारी दुनिया में है। जब जलसा ख़त्म हुआ और वो मुझसे मिले तो उन्होंने ये कहा कि मुझे ये पता ही नहीं था कि मोहम्मद की ये तालीमात है। हमें अपने आका की तालीमात को पेश करने की ज़रूरत है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि 100% इनके गले उतर जाएगी, लेकिन 50% तो तालीम उतरेगी। ये तो कुछ अनासिर ऐसे हुआ करते हैं कि जिनकी तबीयत जिद्दत पर होती है, ज़िद पर हुआ करती है, वो न माने तो न माने, लेकिन एक अक्सरियत कौम वो है कि जो आका की तालीम की आज भी शहदाई है। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ हमारे नबी हैं वहाँ उनके भी नबी हैं। इतना फ़र्क है कि हम उम्मते इजाबत हैं और वो उम्मते दावत है। उम्मते इजाबत का माना मैंने कबूल कर ली दावत को और उन्होंने दावत को कबूल नहीं की है। बाकी उम्मत वो भी है, उम्मत हम भी है। अभी हज़रत कारी साहब मद्दज़िल्लहुल आली जब किरात कर रहे थे तो उस किरात के अंदर कुछ आयात जो तिलावत की दिलों को कांपने वाली थी, लेकिन अफसोस ये है कि आज भी ठहरे, मानी का पता हमको नहीं है। फरमाया मा सलककुम फी सकर, जहन्नम में क्यों चले गए तुम लोग? कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन वकुन्ना नखुदु माल खाइदीन वकुन्ना नुकद्दिबु बियौमिद्दीन हत्ता अतानल यकीन। हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम मिस्कीनों का तआवुन नहीं करते थे, हम मजाक करने वालों के साथ बैठते थे, बल्कि हमारा हाल ये था कि दूसरे अगर देते थे तो उसको भी रोक दिया करते थे। ये शान बयान की गई है इन आयात के अंदर जो हमारे रोंगटों को खड़ी कर देने वाली है। अफसोस कि हम आज भी ऐसे हैं कि हमें कुरान करीम का पता ही नहीं है, वरना कुरान वो किताब है कि खुदा पाक की कसम अगर इस कुरान के मानी को समझ लें और इतने दर्द से कुरान पढ़े जाएं और मेरा रोंगटा खड़ा ना हो, ये हो नहीं सकता है। ये वो किताबें जिंदा हैं, ये वो जिंदा किताब है जो कयामत तक जिंदा रहने वाली है। हकीकत यह है कि हमें इस किताब के करीब जाने की ज़रूरत है। हकीम उल उम्मत हज़रत अक़दस थानवी नवर अल्लाह मरकज़हू ने अपने मलफूज में एक जगह इरशाद फरमाया कि कुरान करीम में हक तआला जल्ला शानहू ने 3 नफ्सों को जिक्र फरमाया, नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा और नफ्स मुतमईना, इन तीनों को जिक्र किया है, लेकिन खिताब सिर्फ नफ्स मुतमईना को किया। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजिई इला रब्बिक राज़ियतन मर्ज़िया, नफ्स अम्मारा को खिताब नहीं, नफ्स लवामा को खिताब नहीं, जो गुनाहों में पड़े हुए हैं अल्लाह कहता है वो मेरे खिताब के लायक ही नहीं है, जो गुनाहों में मुलव्वस है। हज़रत थानवी ने अनफास ईसा में लिखा है अपने एक मुरीद को नसीहत करते हुए, फरमाया बेटे सोच कर जिंदगी गुजारो, पाकीज़ा रूह दी है, जुमला याद रखो हजरत का,
पाकीजा रूह दी है अल्लाह ने, कहीं ऐसा ना हो गुनाहों से मैं नापाक कर दूं और मौत के मौके पर चले और अल्लाह धुटकार कर फेंक न दे। अनफास ईसा में ये जुमला लिखा हुआ है, अपनी रूह को पाकीजा रखे, गुनाहों से पाक रखे, साफ सुथरी रखे, गुनाहों से अत्तल इम्कान परहेज करे, अपने आप को बचाएं। तो नफ्स अम्मारा और लवामा जो है ना, वो तो गुनाहों में मुलव्वस है। अल्लाह कहता है मेरे खिताब के लायक नहीं है, अगर मेरे खिताब के लायक कोई रूह हो सकती है तो वो नफ्स मुतमईन्ना है। कौन नफ्स मुतमईन्ना? जिन्होंने तौबा की, जिन्होंने रूह को पाक किया, रूह को साफ किया, इनाबत इल्लाह किया, अल्लाह की तरफ रुजू किया, वो अल्लाह के खिताब के लायक है। कोई इश्काल कर दे, इसलिए कि उलमा शायद कोई इश्काल जहन में आ जाए कि अल्लाह ने खिताब तो किया है गुनहगारों को, या इबादी अल्लदीन असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, खिताब तो है, इसराफ तो उसी को कहते हैं जिसके गुनाह हद से ज्यादा हैं, अल्लाह ने खिताब किया। इसका जवाब यह है कि या इबादी से पहले कुल भी तो पल्लो, कुल या इबादी अल्लदीन असरफू, फरमाया पैगंबर मैं खिताब नहीं करूंगा, तू बात कर ले उनसे, तू उनसे बात कर। कुल या इबादी अल्लदीन असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, तो हकीकत यह है कि हमें अपने नफ्स को, अपने रूह को पाकीज़ा बनाने की ज़रूरत है। ये कुरान करीम की तालीमात है, ये कुरान करीम की तालीमात इन्हीं मदारिस में दी जाती है। कोई मदरसों पर इश्काल कर रहा है, कोई मकतब पर इश्काल कर रहा है, कोई दीनी तालीम पर इश्काल कर रहा है, कोई कुरान पर इश्काल कर रहा है, कोई हदीस पर इश्काल कर रहा है। खूब याद रखे मेरे भाइयों, और ये बात कान खोल कर सुन ले, दुनिया की तालीम से इनकार नहीं है, लेकिन दुनिया की तालीम हुनर है जिसका ताल्लुक दुनिया से। इस कुरान का ताल्लुक, इस हदीस का ताल्लुक, इस तालीमात नबवी का ताल्लुक कब्र से है, हशर से है, आखिरत से है। ये वो बच्चे जो हाफिज कुरान बने हैं, जिसको मैंने और आपने मामूली अंदाज में ले लिया, कयामत के दिन अल्लाह इसको कहेगा इकरा वर्तकी वरत्तिल कमा कुंत तुरत्तिलो, फरमाया चढ़ता जा और पढ़ता जा, दुनिया में जिस तरह पढ़ता था इसी तरह कुरान पर, तेरा कुरान जहां खत्म होगा तेरी आखिरी मंजिल होगी। शाह साहब फरमाते हैं, अल्लामा अनवर शाह साहब कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह, इससे मालूम होता है कि कुरान की जितनी आयात है जन्नत के दरवाजे दर्जात भी इतने ही बुलंद है। कुरान की जितनी आयात है जन्नत के दर्जात भी इतने ही बलन है। मालूम होता है कि अल्लाह हाफिज कुरान को जन्नतुल फिरदौस अता फरमाएंगे। ये हाफिज कुरान का तमगा है अल्लाह की तरफ से, उनके वालिदैन को जो ताजपोशी होगी, जो पहनाया जाएगा, एक अजीमुल मर्तबत अल्लाह ताला की तरफ से, उसके अंदर से जो जो रोशनी निकल रही होगी, आफ्ताब की रोशनी भी उसके सामने कोई हैसियत नहीं रखती है। तो बहरहाल ये अजीमुल मर्तबत कुरान जो है वो इस मदरसे के अंदर और इसी तरह तमाम मदारिस में पढ़ाया जाता है। मैंने तो वहाँ उस जलसे के अंदर उन हमारे बापू को क्या नाम था साहब उनका, मुक्तानंद साहेब, मैंने उनको जो है ताल्लुक हो गया, मैंने उनसे बयान में मैंने कहा मुख्तारन साहब आपकी बात लोग सुनते हैं, हमारी बात तो कौन सुनता है, हम कितने ही प्यार के दंके बजाते रहे, वफादारी ये मुल्क के दंके बजाते रहे कि हम बहुत वफादार है, बहुत वफादार है, बहुत वफादार है, हमने खून दिया है, हमने पसीना दिया है, हमारी सुनता कौन है। मैंने कहा आप आइए मैदान के अंदर और पूरे मुल्क में दौरा कीजिए और हमारी इस तालीमात मोहम्मदी को पूरे दुनिया में पहुँचाइए। मैंने उनसे कहा आपके ये प्रोग्राम जगह जगह होने चाहिए ताकि आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक तालीमात को पूरी उम्मत के अंदर और पूरे मुल्क के अंदर पहुंचाने वाले बने। तो बहरहाल मैं समझता हूं कि आज जो है ये जलसा और इस तरह की यहाँ की तालीम, मैं हमारे भाई आरिफ साहब को मुबारकबादी पेश करता हूं। ये दुनिया का अवार्ड तो जो है वो लकड़ी का बना हुआ है या किसी और चीज़ का बना हुआ है, लेकिन रब्बे करीम आपको जो जन्नत का अवार्ड अता करेगा, दुनिया व माफिया उसकी कोई हैसियत नहीं रखती है। इसकी दरो दीवार से जो सदाएं आ रही है, जो काल अल्लाह काल रसूल की आवाज़ें आ रही है, और जिन वालिदैन के लिए इन होनहार बच्चों ने, जिन वालिदैन के सदक़े जारिया के लिए, ईसाले सवाब के लिए इन होनहार बच्चों ने जो सोचा
और सोचा भी तो ऐसा सोचा कि जिसमें पढ़ने वाला बच्चा गरीब और फिर उसके साथ दीन भी हो और दुनिया भी हो, दोनों तालीमात को लेकर के यहाँ से निकले। मैं समझता हूँ इनके वालिदैन को जब इसकी दरो दीवार का और इसके काल अल्लाह काल रसूल का जो सवाब पहुँचता रहा और पहुँच रहा होगा वहाँ पर, इसका एहसास शायद इन लोगों को भी नहीं होगा। ये एहसास तो उन्हीं लोगों को होगा जो कब्र में सोए हुए हैं, जिनकी कब्र रोशनी से भरी हुई होगी, जिनकी कब्र मुनव्वर होगी, और आज वो मुस्कुराते चेहरों से शायद कब्र के अंदर ये दुआ कर रहे होंगे, अल्लाह मेरी औलाद को दीन की तौफीक और अता फरमाए। इसलिए कि अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने किताब रूह में लिखा है, रिवायत है किताब रूह में नकल फरमाई कि हर जुमेरात को औलाद के आमाल माँ बाप को पेश होते हैं और हर जुमा को उम्मत के आमाल नबी को पेश होते हैं। मालूम होता है हर जुमेरात को हमारे आमाल हमारे मरहूम वालिदैन को जाते हैं कि तेरे बेटे ने इस हफ्ते में ये किया, फला काम किया, फला काम किया। जब औलाद की नेकी पहुंचती है उनका दिल मारे खुशी के फलक उठता होगा, और जब अपनी औलाद के गंदे अहवाल पहुंचते होंगे तो दुनिया में तो हमने उनको चैन से जीने नहीं दिया, कब्र में भी चैन से जीने नहीं दे रहे, कब्र में भी उनको राहत नहीं पहुंचा रहे। और फिर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हमारे नाम लेकर जब उम्मत के हालात पहुंचते होंगे, जाहिर सी बात है कि हजरत को कितनी तकलीफ अजियत होती होगी। अल्लाह ताला हम सबको अपनी ज़िंदगी बनाने की फ़िक्र नसीब फरमाए। रब करीम जो है हम तमाम को अपनी आखिरत सजाने की, आखिरत बनाने की हम सबको जो है फ़िक्र नसीब फरमाए। भाई ये दुनिया तो चतनी रोती पर चटाई पर भी पूरी हो जाएगी, असल तो कब्र है, हशर है, आखिरत है, वहाँ के मसाइल हैं। और खूब याद रखो, मैंने अभी एक और भी जगह कहा था कि ये जो कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया यौम यफ़िरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी, जो क़यामत का नक्शा खींचा है अल्लाह ताला ने कि बेटा बाप से भागेगा, बाप बेटे से भागेगा, माँ बेटी से और बेटी माँ से, ये आम नहीं है। कुरान करीम की आयत इस पर गवाह है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते अल अखिल्लाउ यौमैदिन बादुहुम लिबादिन अदुवुन, इस्तिस्ना आगे फरमाया इल्लल मुत्तकून। मालूम होता है वहां सबकी दुश्मनी होगी लेकिन मुत्तकियों की दुश्मनी नहीं होगी, तकवा वालों की दुश्मनी नहीं होगी, तकवा वाले आपस में नहीं भागेंगे। अगर बेटा मुत्तकी है और बाप भी मुत्तकी है तो कभी उनमें दूरी नहीं होगी, मुत्तकून की दोस्ती वहां भी बाकी रहेगी। तो तकवा एक ऐसी चीज है जो दुनिया में भी सुर्ख रुई अता करता है, इज्जत अता करता है, अल्लाह की नज़दीकी और कुर्बत अता करता है, और आखिरत में भी अजीमुल मर्तबत सीफत देता है। और जो अल्लाह के जिक्र से गाफिर रहते हैं, इबादत नहीं करते, नमाज नहीं पढ़ते, गफलत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो भी कुरान की दो आयतें सुन ले। एक आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं मैयाशुआन ज़िक्र रहमान नुकय्यिद लहू शैतान फहुवा लहू करीन, फरमाया जो अल्लाह की इबादत से गाफिर रहता है अल्लाह कहता है मैं उसको शैतान के हवाले कर देता हूँ और शैतान उसका साथी है। फहुवा लहू करीन, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब शैतान साथी बन गया तो नतीजा ये होगा कि वो बुराइयों में मुब्तला करता रहेगा, यहां तक कि एक दिन आएगा कि वो ईमान भी खींच लेगा। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। और दूसरी आयत में फरमाया मन अअरद अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन ज़ंका वनहशुरहुम यौमल क़ियामति अअमा वक़द कुंतु बसीरा, जो मेरे जिक्र से एराज करेगा, मेरी इबादतों से एराज करेगा, मैं उसकी जिंदगी तंग कर दूंगा। हाय हाय, ऐसी तंगी के हालात पे हालात, हालात पे हालात, सुकून नाम की कोई चीज नहीं। मन अअरद अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन ज़ंका, अल्लाह की इबादत से गफलत पर जिंदगियां तंग हो जाती है। नतीजा क्या निकलता है? ये तो दुनिया का मसला हुआ कि जिंदगी तंग हो गई, फिर आमिलीन पास हम दौड़ेंगे, वो कहेगा किसी ने कुछ कर दिया, जादू हो गया, शहर हो गया, दुकानबंदी हो गई, कारोबार ठप हो गया, फिर न मालूम क्या क्या दिमागों में डाला जाएगा। इंसान आमिल की तरफ तो रुजू करता है, अपनी इबादत की तरफ रुजू नहीं करता।
من اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشرهم يوم القيامه اعمى. قیامت کے دن ہم نابینا اٹھائیں گے تو وہ کہے گا اللہ میں تو بہت دیکھنے والا تھا. حقیقی جواب ہوگا تو نے ساری دنیا کو دیکھا تھا اپنے اللہ کو نہیں دیکھا تھا. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے رب کو اس دنیا میں دیکھنے والے بنائے, اس کی عبادت کرنے والے بنائے. حق تعالیٰ اس مدرسے کو دن دگنی رات چگنی ترقیوں سے مالا مال فرمائے. عارف بھائی اور ان کے رشتہ دار بہت قریبی ہمارے ابراہیم بھائی اور عارف بھائی کے بھائی وغیرہ جو کفالت کر رہے ہیں بچوں کی, اللہ ان سب کی روزی روتی میں خوب برکتیں عطا فرمائے, رحمتیں عطا فرمائے. اور حدیث شریف میں یہ بھی آیا ہے کہ دو آدمیوں پر رشک کرنا جائز ہے, حسد کرنا جائز نہیں. رشک کرنا جائز ہے. حسد کا معنی تو ہوتا ہے تمنائے زوال نعمت غیر, دوسروں کی نعمت کے ختم ہونے کی تمنا کرنا, اس کو حسد کہا جاتا ہے. اور رشک کا معنی ہوتا ہے اللہ عارف بھائی کی دولت کو ان کے پاس باقی رکھیں, ان کو اور بھی عطا کریں اور ہم رشک کریں, اللہ ہمیں دیں تو ہم بھی اسی طرح خرچ کریں گے. یہ جائز ہے, رشک کرنا جائز ہے. تو نیک لوگوں کی رقومات جب خرچ ہوتی ہے تو ان پر رشک کرنا چاہیے. اللہ ہم سب کو علم میں بھی رشک کی توفیق عطا فرمائے اور دولت میں بھی رشک کی توفیق عطا فرمائے. میں ہمارے عزیز مفتی محمد صاحب سلمہ اللہ تعالی, وہ ہمارے بیٹے بھی ہیں, میں ان کو بھی مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ وہ رات دن اس مدرسے کو ترقی دینے کے لیے ہمیشہ کوشش کرتے رہتے ہیں کہ اس مدرسے کو کیسے ترقی دی جائے. ہر وقت لوگوں کو بلا کر کے مشورے, یہ بڑی صفت ہے مشورہ کرنا, یہ بہت بڑی صفت ہے. نبی کو فرمایا وشاورہم فی الامر, مشورہ کرو. تو یہ دنیاوی تعلیم کی لائن سے ٹیچروں کو بلاتے ہیں, ماہرین کو بلاتے ہیں, ان سے مشورہ کرتے ہیں. دینی لائن سے وہ علماء کو بلاتے ہیں, ان سے مشورہ کرتے ہیں. اور پھر ان کی جو ٹیم ہے کام کرنے والے علماء اور ان کے جو ٹیچرز ہیں, ماشاء اللہ مخلصین ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مزید اخلاص عطا فرمائے. وہ بھی رات دن لگے رہتے ہیں, تبھی تو یہ بچے تیار بھی ہوئے اور اسکول کے اعتبار سے بھی بہترین رزلٹ لے کر کے آئے اور مدرسے کی لائن سے بھی بہترین رزلٹ لے کر کے آئے. آپ نے اس کو سرسری سن لیا کہ 6 مہینے میں بچہ حافظ قرآن ہو گیا اور 9 مہینے میں بچہ حافظ قرآن ہو گیا اور 11 مہینے میں بچہ حافظ قرآن ہو گیا. آپ 11 مہینے میں ایک پارا یاد کر کے بتائیں اور پھر ایک نشست میں, ایک بیٹھک میں, نشست کا معنی بیٹھک. میں ہمارے عزیز ولی سعید سلمہ کو کہنے والا تھا کہ ذرا نیچے اتر کر بولو تاکہ لوگوں کی سمجھ میں آئے, وہ اوپرا اوپری جا رہا ہے تو کوئی سمجھے گا نہیں, پھر ذرا نیچے اتر کر بولو تاکہ لوگوں کی سمجھ میں آئے. ہمارے حضرت مابرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ تم کچھ اوپر آؤ میں کچھ نیچے آؤں تاکہ معاملہ برابر رہے. جب مولانا ابو الکلام آزاد صاحب جب منسٹر تھے تو پنجاب کے کچھ لوگ حاضر ہوئے حضرت کی خدمت میں, کسی کام کے لیے آئے تھے, تو حضرت نے ان سے سوال کیا کہ امسال ابر بارہ کیسا رہا, امسال ابر بارہ کیسا رہا, فصل بہار ہوئی یا نہ ہوئی؟ تو وہ لوگ کہنے لگے حضرت قرآن پڑھ رہے ہیں ابھی باہر چلو. انہیں کیا پتا کہ امسال ابر بارہ کا کیا مطلب ہوا کرتا ہے اور فصل بہار کا کیا مطلب ہوا کرتا ہے. تو نشست کا مطلب کیا جانے, ذرا نیچے اتر کر بولا کرو کہ ایک بیٹھک میں اس بچے نے پورا قرآن سنا دیا اپنے استاذ کو. یہ بڑی کمال کی بات ہے, کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید 2-4 غلطیوں سے زیادہ غلطی نہیں ہوئی ہوگی. ایک طالب علم جی, ایک غلطی صرف ہوئی 30 پاروں کے اندر, ایسا بچہ پیشانی چمنے کے لائق, اس کی پیشانی چمی جائے کہ ایک غلطی پورے قرآن کے اندر. اللہ ہمیں بھی ایسے لال عطا فرما دے, اللہ ہمیں بھی وہ اولاد عطا فرمائے کہ جو اسی طرح قرآن کو حفظ کرنے والی ہو اور ان کا سینہ جو ہے قرآن سے لبریز ہو. اذا مات حامل القرآن, جب حامل قرآن مرتا ہے, عامل قرآن حافظ قرآن مرتا ہے. حدیث قدسی ہے, قال اللہ تعالی لعرضہ, اللہ زمین سے کہتا ہے یا عرضی لا تاکل جسدہ, اے زمین اس کے جسم کو ٹچ نہ کرنا. تو زمین کہتی ہے یا رب کیف آکل جسدہ وفی قلبہ کلامک, اے اللہ میں اس کے بدن کو کیسے ٹچ کروں, اس کے سینے میں تیرا قرآن موجود ہے.
रिवायतों में है कि जब कब्र में इंसान को रखा जाता है तो उसका कुरान सर की तरफ से खड़ा हो जाता है उसकी हिफाजत के लिए, उसकी दाईं तरफ से नमाज है, उसके बाईं तरफ से रोजा है, उसके पांव की तरफ से उसकी जक़ात और हज है। हकीमुल इस्लाम कारी तय्यब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने हिकमत भरी बात लिखी, फरमाया सर की तरफ से कुरान क्यों आया, फरमाया उसकी वजह यह है कि कदीम जमाने में किसी को फांसी की सजा दी जाती थी तो उसके कबीले में किसी को अवॉर्ड मिला हुआ होता था, उस मुजरिम के कबीले में, तो वो उस अवॉर्ड को अपने सर पर रखता था और सर पर रख कर के बादशाह वक्त को या जज को कहता था कि तुम इस अवॉर्ड की लाज रख लो, तुम ही लोगों ने मेरे बाप दादा को ये अवॉर्ड दिया था, आज मैं इसके वास्ते से पना मांगता हूं कि मुझे माफ कर दो। गोया कब्र में सोने वाला बंदा अल्लाह के कलाम को सर पर रख कर के कह रहा है मेरे रब तेरा कलाम मैं सर पर रख रहा हूं, ये अवॉर्ड है जो तेरे नबी के जरिए से मुझे मिला है, तू कब्र के अंदर मुझे माफ फरमा दे। ये हकीमुल इस्लाम कारी तय्यब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत हिकमत भरी बात लिखी है। ऐसा अजीमुल मर्तबत कुरान हमें मिला है, उसका शगब बनाओ, तिलावत करो। क्या रात दिन व्हाट्सएप में पड़े हुए हो, क्या रात दिन फोनों पे लगे हुए हो, कुरान का मशगला बनाओ, कुरान पढ़ो। मुबारक महीना आ रहा है, हमारा कोई दिन खाली नहीं जाना चाहिए कि हम पांच पारों से कम पढ़ने वाले हो। कुरान करीम का मशगला बनाओ, यही कुरान हमारे साथ चलेगा और इंशाअल्लाह हशर में भी चलेगा और यही कुरान हमारी सिफारिश करके हमें जन्नत में ले जाएगा। रब करीम हम सबको कुरान करीम से वाबस्तगी नसीब फरमाए, इन बच्चों को खूब उलूम नसीब फरमाए। हज़रत कारी एहसान मोहसिन साहब के भी हम शुक्रगुजार हैं कि आप बीमार हैं, आपने देखा होगा कि आप बीमार हैं, दो स्टैंड डलवा कर आए हैं, आपको अटैक आया था, दो स्टैंड डलवाए हैं, लेकिन इश्के नबवी में और इश्के खुदावंदी में उन्होंने वलवले के साथ अशार पढ़े। ये इश्के नबवी और इश्के रब कोई मामूली चीज नहीं है, तो इसी शौक और जौक की वजह से उन्होंने पढ़ा, वरना वो कल्ब के मरीज है और अभी दो तीन महीना पहले का मसला है। हमारा हाल ये है कि एक स्टैंड पड़ जाता है तो साल भर घर से नहीं निकलते और वो इतना लंबा चौड़ा सफर करके आए। अल्लाह उनको भी सेहत दे, आफियत दे, शिफा दे। और हमारे तमाम अकाबिर जो तशरीफ लाए, हज़रत क़ारी सिद्दीक साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, हज़रत मौलाना इब्राहिम साहब मरीज हैं बेचारे, बीमार चल रहे हैं, हज़रत मौलाना यूसुफ साहब पाँव से मरीज है, और बहुत सारे हमारे अकाबिर बुजुर्गान दीन तशरीफ लाए हैं। अल्लाह सभी की उम्रों में बरकत अता फरमाए और सभी को सभी का साया उम्मत पर तादेर कायम रखे। वसल्लल्लाहु अला नबियिल करीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन वअला आलिही वसहबिही अजमईन। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे कसूरों से दरगुजर फरमा, हमारी सियाहकारियों से माफ़ी अता फरमा। अल्लाह हमें सालिहीन में से बना, अल्लाह हमें सालिहीन में से बना, अल्लाह हमें सालिहीन में से बना, अल्लाह हमें तवाबीन में से बना, अल्लाह हमें आबिदीन में से बना, अल्लाह हमें जाहिदीन में से बना, अल्लाह हमें ताली कुरान बना, अल्लाह हमें कारी कुरान बना। ए अल्लाह हमें कुरान का शगफ़ रखने वाले बना, कुरान का इश्क नसीब फरमा, तिलावत का इश्क नसीब फरमा, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क नसीब फरमा। ए इलाहा आलमीन हमें नमाजों का ज़ौक और शौक़ अता फरमा, ए अल्लाह हमें नमाजों की लज्जत अता फरमा, हमें सजदों में सुरूर अता फरमा, हमें तिलावत का कैफ अता फरमा, हमें जिक्र में मज़ा अता फरमा। अल्लाह हमें जिक्र में मज़ा अता फरमा, अल्लाह हमें जिक्र में मज़ा अता फरमा। ए अल्लाह इस मदरसे को और तमाम मदारिस को दीन दुगनी रात चौगनी तरक्कियों से मालामाल फरमा, दाखिली और खारजी फितनों से हिफाजत फरमा। ए अल्लाह इसके मुआविनीन और मुंतजिमीन और मुअल्लिमीन और मुतअल्लिमीन को खूब इखलास अता फरमा, इखलास से काम करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह इसकी ज़रूरियात को जो साहिबान पूरा कर रहे हैं उनके कारोबार में बरकत रहमतें अता फरमा, आफियत वाली रोज़ी अता फरमा। अल्लाह हम सबको भी हलाल रोज़ी अता फरमा, हराम की रोज़ी से हम सब की हिफाजत फरमा, सुकून वाली रोज़ी अता फरमा, बेसुकूनी वाली रोज़ी से हिफाजत फरमा। एलाहल आलमीन जितने मदारिस है, मराकज़ है, खानका है, मसाजिद है, ए अल्लाह सब की हिफाजत फरमा, सब की हिफाजत फरमा। ए इलाहल आलमीन हमें हमारे मासी के नतीजे में हमारे गुनाहों की वजह से हमें ज़ालिमों के हवाले न फरमा, अल्लाह हमें ज़ालिमों के हवाले न फरमा, अल्लाह हमें ज़ालिमों के हवाले न फरमा।
اللهم ربنا لا تسلط علينا من لا يرحمنا بذنوبنا اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم اے اللہ مبارک مہینہ آ رہا ہے ہمیں اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرما روزوں کا شوق ذوق عطا فرما اے الہ العالمین غریب و محتاجوں کے تعاون کی توفیق عطا فرما اے اللہ مبارک مہینے میں تلاوت کا شوق عطا فرما اے اللہ بیماروں کو شفاء دائمہ مستمرہ عطا فرما اے اللہ بہت سارے لوگ کینسر کی بیماری میں پڑے ہوئے ہیں اے اللہ ان سب کو شفا عطا فرما اللہ سب کو شفا دے دے اے شافی تو سب کو شفا عطا فرما اے رحیم تو سب پر رحم فرما اے کریم تو سب پر کرم کا معاملہ فرما اے غفور تو سب پر غفاریت کا معاملہ فرما اے ارحم الراحمین تو سب پر رحمت کا معاملہ فرما جتنے مرحوم ہو چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما سب کے درجات بلند فرما اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما نہیں مانگا اپنے فضل سے نصیب فرما اے اللہ اس مجلس میں لوگ اپنی تمنائیں لے کر آئے ہیں سب کی آرزوئیں ہیں سب کی امیدیں ہیں سب کے مصائب ہیں سب کی پریشانیاں ہیں سب کے حالات ہیں اے اللہ ان سب کو تو ہی جانتا ہے اے اللہ سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما دنیا کی حاجات بھی پوری فرما آخرت کی حاجات بھی پوری فرما اے الہ العالمین سب کے مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرما ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما آمین یا رب العالمین وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم